बना तारू टाइट त हो जाई ढीला सारा सोया बुना के तो हो गईले गीला सारा बुना के तो हो गईले गीला। हेलो दोस्तों, पानी होने के कारण आप लोग देख रहे हैं कि सरसों बुनाकर जितना भी सरसों के पत्ता इतना मस्त था ना दोस्तों, हद से ज़्यादा। और ये बारिश जो हुआ ना सब पत्ता चीन गया, मतलब पिल्लू चाट गया। इसके कारण हम इस पर वीडियो बना रहे हैं और आप लोग जितना ही बनता है सपोर्ट करिए और शेयर करना मत भूलिए। और अभी हम तो हैं, अभी हम हल हैं भरमधा में ऐसे हुआ था।